в 6 утра. Фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра, разбитая душа, и все твои обещания пустота. В камине в 6 утра, фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра, разбит... हेलो गाइस, हम आ चुके हैं एक न्यू वीडियो के साथ। इसमें हमने मारिया और शैडो की पूरी वीडियो एडिट की है और इसमें हमने फ़िल्टर वगैरह यूज़ किए और 4K में कन्वर्ट किया हुआ है। अगर आपको भी ऐसा वीडियो एडिट करना है तो फुल ट्यूटोरियल के लिए कमेंट कीजिए।